हेलो दोस्तों, एक मेरी नई वीडियो में आपका स्वागत है। आप देख सकते हैं मेरे पीछे पल्सर है और कुछ महीना पहले मैं काम किया था इस गाड़ी का। और कुछ टाइम के बाद क्या हुआ कि आवाज़ आने लगा। जब रोड पे भगाता है गाड़ी तो कड़कड़ाने की आवाज़ की समस्या आती है। स्टार्टिंग वगैरह में कोई तरह की प्रॉब्लम नहीं है, खाड़ी गेयरिंग की स्टार्टिंग वगैरह सही है। और कस्टमर का कहना है जब मैं गाड़ी को रोड पे भगाता हूँ तो कड़कड़ाने की आवाज़ आता है।